अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब और हो सके तो ये साथ वाला घंटा भी बजा देना। चालू है। हाय फ्रेंड्स, दिस इज योर सिंह ब्रो एंड दिस इज मी योर फ्रेंड योर होस्ट सरन सिंह। क्या हाल है? हैप्पी न्यू ईयर टू ऑल। सर, आज हम आप सबके लिए एक ऐसा प्रोडक्ट लेके आए हैं जो कि इस विंटर, इन सर्दियों के अंदर इतनी ज्यादा डिमांड में है जिसकी कोई हद नहीं है। बट स्पेशली हम आपके लिए अपने सोर्स लगा के इस प्रोडक्ट को लेकर आया है ताकि हम आपको दिखा सके इसकी अनबॉक्सिंग। तो इसकी अनबॉक्सिंग दिखाने के लिए हमें कितने पापड़ बेलने पड़े हैं हम आपको बता नहीं सकते। तो ये रहा वो पैकेट, ये इसकी पैकिंग है। पैकिंग में तो ये बहुत अच्छा लग रहा है, पर इसके अंदर क्या है ये देखने के लिए हम करेंगे अनबॉक्सिंग। तो चलिए शुरू करते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं हम अब इसकी अनबॉक्सिंग इस प्रोडक्ट की, जिसके अंदर आप देख पाएंगे इसके अंदर क्या है, जानेंगे इसकी डिटेल्स, इसके वेरिएंट्स और इसकी बाकी सारी इंफॉर्मेशन। उससे पहले हम इसको खोल लेते हैं। बहुत ही अच्छी पैकिंग करी गई है इसमें, मुझे बोलना पड़ेगा। ओके, ये हम पैकिंग को रखते हैं साइड में। ये रहा हमारा प्रोडक्ट, शंकर गच्चक। जी हाँ, इतनी पॉपुलर डिमांड है इसकी विंटर्स में, मतलब आप पूछिए मत। अब इसकी सारी इंफॉर्मेशन हम आपको बताएंगे इस अनबॉक्सिंग के अंदर। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये इसका नेम, इसकी इंफॉर्मेशन FSSAI। वाह, शुद्ध देसी घी से, वाह वाह वाह। आप देख ही सकते हैं कि इसमें मार्क किया गया है FSSAI से। पैकिंग बहुत अच्छी है इसकी। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, इसे एयर टाइट पैकिंग में पैक किया गया है। ये इसमें कुछ इंफॉर्मेशन है जो हमारे काम आ सकती है। इसमें इसके दिए गए हैं इंग्रेडिएंट्स। सबसे पहले है जैगरी। जैगरी क्या होता है बे? भूतनी के गुड़ है। अच्छा, सॉरी। शुगर और पीनट्स और वेजिटेबल ऑयल और इसके नीचे दिया है इसकी न्यूट्रिशन वैल्यू। और जैसे आप देख सकते हैं, इसके अंदर इसका जो प्राइस है वो है 140। दिल्ली के अंदर है 140, अदर स्टेट्स में 145। बट हमने इसे लिया है डिस्काउंटेड प्राइस में, जो कि है 100 रुपए। अब आप इसको कैसे ले सकते हैं हम आपको बताएंगे, क्योंकि ये सिर्फ और सिर्फ योर सिंह ब्रो के व्यूअर्स के लिए है। आपको एक कूपन कोड यूज करना पड़ेगा। अगर आप स्टोर में जाएंगे तो आपको वहां पे स्टोर वाले के मालिक को बोलना पड़ेगा ये कूपन कोड। नहीं तो अगर आप ये ऑनलाइन ऑर्डर करते हैं तो आपको वहां पे कूपन कोड लगाना पड़ेगा। कूपन कोड क्या है मैं आपको बता देता हूं, साथ में आप इसकी इंफॉर्मेशन, इसकी लिंक डिस्क्रिप्शन, जो हमारी वीडियो है उसकी डिस्क्रिप्शन में भी देख सकते हैं। तो जो कूपन आपको इसमें लगाना होगा वो कूपन कोड है, मेरे पास पैसे नहीं है प्लीज दे दो, इतने ही है। ये कूपन लगाते ही वो आपको डिस्काउंटेड प्राइस 100 रुपए में इस गच्चक को दे देगा। चलो इसे आगे खोलते हैं। बहुत ही बढ़िया पैकिंग करी गई है, इसे खोल लेते हैं। जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एयर टाइट पैकिंग, ग्रेट। ये देखिए, ये मैं आपके सामने इसे रख देता हूं, आप इसे ध्यान से देखिए। इसके अंदर आपको एक एक दाना दिखेगा पीनट का। अब क्योंकि हमने इस पैकेट को खोल दिया है तो हम इसमें से ये गच्चक को बाहर निकालते हैं और इसके पैकेट को रखते हैं साइड में। अब जैसे कि आप देख पा रहे हैं, ये गच्चक अवेलेबल है सिर्फ और सिर्फ एक वेरिएंट में। इसका कोई और कलर ऑप्शन आपको अवेलेबल नहीं मिलेगा। ये आपको सिर्फ इस कलर और इस शेप शायद आपको अलग मिल सकती है, बट कलर वेरिएंट आपको सिर्फ और सिर्फ एक ही मिलेगा। अभी तक तो मार्केट के अंदर एक ही अवेलेबल है, मे भी शायद बाद में फ्यूचर में कुछ और वेरिएंट इसके आपको मिल जाए। ये वाह, देखिए इंफॉर्मेशन देखिए इसमें, मतलब वाह।
बहुत ही बढ़िया। इसे हम खा के भी देखेंगे। वाह, बापड़ी पूछ वीडियो बना ले। मैं इसे आप सबको रिकमेंड करूंगा। आप अभी जाइए, या तो आप स्टोर से ले सकते हैं, या मैं आपको एक लिंक दे रहा हूं जो अभी डिस्प्ले होगा यहां पर। आप इस वेबसाइट में भी ऑर्डर कर सकते हैं। और सबसे बढ़िया चीज यूअरसिंग ब्रो के व्यूअर्स के लिए, हम आपको दे रहे हैं इस पैकेट का गिव अवे। सिर्फ और सिर्फ यूअरसिंग ब्रो के व्यूअर्स के लिए हम इस पैकेट को गिव अवे में दे देंगे। आपको क्या करना है, आपको करने हैं जितने हो सकते हैं लाइक्स कीजिए, कमेंट कीजिए, और हम रैंडमली सिलेक्ट करेंगे एक ऐसा कमेंट जिसको ये मिलेगा गिव अवे में। जट्टा शंकर गच्चक। देखते हैं अगली बार कौन सा प्रोडक्ट आता है। थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। हैप्पी न्यू ईयर वंस अगेन। टेक केयर। बाय बाय।